एक माँ अपने बच्चे को खांसी की दवा देती है। वो उम्मीद करती है कि सुबह तक बच्चा ठीक हो जाएगा, लेकिन सुबह वो बच्चा सांस नहीं ले रहा होता। दोस्तों, ये कहानी सिर्फ दर्द की नहीं, ये कहानी है भारत की दवा प्रणाली, हमारे स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही और पैसे के लिए इंसानियत बेचने वालों की। एमपी कफ सिरप केस की, एक ऐसा केस जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। ये घटना है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा और बैतूल जिलों की, जहां जुलाई 2025 से सितंबर तक कई बच्चों में सर्दी, खांसी और बुखार जैसे लक्षण दिखे। शुरुआती 24 घंटे में ही बच्चों को उल्टियां, पेशाब रुकना और बेहोशी जैसे लक्षण आने लगे। कई बच्चों को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन ज्यादातर को बचाया नहीं जा सका। जब मौतों की संख्या बढ़ने लगी, तो डॉक्टरों को शक हुआ कि मामला सामान्य नहीं है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पाया गया, बच्चों की किडनी और लीवर पूरी तरह डैमेज हो चुके थे। फिर भेजे गए सिरप के सैंपल और वहां निकली सच्चाई ने सबको हिला दिया। सिरप में पाया गया डाइथाइलिन ग्लाइकॉल डीजी, केमिकल फॉर्मूला C4H10O3। इसमें दो एथिलीन ग्लाइकॉल यूनिट्स आपस में ऑक्सीजन एटम के जरिए जुड़े होते हैं। जब डीजी शरीर में जाता है तो यह लीवर में टूटकर जहरीले पदार्थ बनाता है। डीएजी, दो हाइड्रोक्सी एथॉक्सी एसिटिक एसिड HIA प्लस ऑक्सैलिक एसिड, ये दोनों रसायन गुर्दों, किडनीज के नलिकाओं को जला देते हैं और एक्यूट किडनी फेलियर का कारण बनते हैं। एक ऐसा केमिकल जो ब्रेक फ्लूइड और इंजन ऑनियल में इस्तेमाल होता है। DGE, स्टेज ऑफ पॉइजनिंग, एक शुरुआती अर्ली स्टेज, उल्टी, पेट दर्द, चक्कर, थकान, सिर दर्द, 6 से 12 घंटे मध्य। मिडिल स्टेज, पेशाब बंद होना, सांस लेने में दिक्कत, कंफ्यूजन, 12 से 24 घंटे 3। अंतिम लेट स्टेज, गुर्दे फेल, कोमा, हृदय की विफलता, मौत 24 से 72 घंटे। DEG एक सिंथेटिक केमिकल सॉल्वेंट है जिसका इस्तेमाल मैन्युफैक्चरिंग में होता है, लेकिन दवाओं में इसे बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। अगर ये शरीर में चला जाए तो किडनी तुरंत बंद हो जाती है और 2 से 3 दिनों में शरीर जर से भर जाता है। साल 1937 में अमेरिका में भी ऐसा ही एक हादसा हुआ था, वो भी एक कॉफ सिरप से, जिसमें मिला था वही केमिकल डिएथाइलिन ग्लाइकॉल, जो आज एमपी के बच्चों की मौत की वजह बना है। 1937 अमेरिका केस इतिहास का पहला और सबसे बड़ा कॉफ सिरप पॉइजनिंग केस था, जिसने पूरी दुनिया की दवा उद्योग, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को झकझोर कर रख दिया था। इस केस को कहा जाता है एलिक्सिर सल्फनिलमाइड डिजास्टर। 1937 साल था। 1937 संयुक्त राज्य अमेरिका एक फार्मास्यूटिकल कंपनी थी, SE मैसेंगिल कंपनी, टेनेसी, USA। इस कंपनी ने एक नई दवा बनाई थी, एलिक्सिर सल्फानामाइड, जो सर्दी, खांसी और इन्फेक्शन के इलाज के लिए बनाई गई थी। लेकिन असली गलती हुई इसके सॉल्वेंट, घोलने वाले तरल के चयन में। कंपनी ने इस दवा में इस्तेमाल किया था एक जहरीला केमिकल डाइथाइलिन ग्लाइकॉल DEG, जिसका इस्तेमाल असल में कार के ब्रेक फ्लूइड और एंटीफ्रीज में होता है। इस दवा के बाजार में आते ही कुछ ही हफ्तों में पूरे अमेरिका में 100 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। इनमें सबसे ज्यादा बच्चे थे, क्योंकि यह दवा मीठे फ्लेवर में बनाई गई थी ताकि बच्चे आसानी से पी सकें। सिम्टम दवा लेने के कुछ दिनों बाद लोगों को उल्टी, तेज सिर दर्द, पेशाब में जलन और धीरे धीरे किडनी फेलियर जैसे लक्षण दिखाई दिए। कई मरीजों की हालत इतनी बिगड़ गई कि 2 से 3 दिनों में उनकी मौत हो गई। जब अमेरिकी डॉक्टरों ने जांच की तो पाया कि सिरप में मौजूद था डिएथिलीन ग्लाइकॉल DEG, वही जहर जो आज 2025 में एमपी कॉफ सिरप केस में भी पाया गया। यह केमिकल गुर्दे, किडनी को पूरी तरह से बंद कर देता है, यानी शरीर से जहर बाहर नहीं निकल पाता और कुछ ही दिनों में मौत हो जाती है। उस समय 1937 अमेरिका में फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन FDA था, लेकिन किसी दवा को मार्केट में लाने से पहले टेस्टिंग का कोई कानून नहीं था। मतलब कोई भी कंपनी बिना टेस्टिंग के दवा बेच सकती थी। इस हादसे के बाद पूरे देश में हंगामा मच गया। मीडिया, जनता और नेताओं ने कंपनी के मालिक हैरोल्ड वॉटकिंस
और कंपनी के मालिक एसी मैसिंगिल पर केस दर्ज किया। इस त्रासदी के बाद अमेरिकी सरकार ने 1938 में फेडरल फूड, ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट (FD&C) एक्ट पास किया। इस कानून ने दवा उद्योग में क्रांति ला दी। अब कोई भी दवा बिना सेफ्टी टेस्टिंग, बिना ट्रायल और बिना सरकारी अनुमति के नहीं बेची जा सकती थी। यानी यह हादसा बना दुनिया का पहला फार्मास्यूटिकल सेफ्टी कानून। यह केस आज भी मेडिकल कॉलेजों और फार्मेसी संस्थानों में पढ़ाया जाता है। इसे कहा जाता है द ट्रेजेडी दैट चेंज्ड मेडिसिन फॉरएवर। इसी केस के बाद FDA ने टॉक्सिकोलॉजी टेस्टिंग, एनिमल ट्रायल और क्लिनिकल ट्रायल को अनिवार्य किया। उस वक्त अमेरिका में भी किसी दवा के लिए टेस्टिंग का कानून नहीं था, बिल्कुल वैसे ही जैसे आज कई छोटे फार्मा यूनिट्स बिना टेस्टिंग के भारत में सिरप बना रहे हैं। कोल्ड रिफ सिरप श्रीसान फार्मास्यूटिकल्स बनाया था, जो तमिलनाडु के कांचीपुरम में है। जांच में सामने आया कि कंपनी ने प्रोपिलीन ग्लाइकोल की जगह सस्ता डायथिलिन ग्लाइकोल इस्तेमाल किया, क्योंकि दोनों दिखने में एक जैसे होते हैं, लेकिन कीमत में भारी फर्क होता है। जहां प्रोपिलीन ग्लाइकोल की कीमत 800 रुपये प्रति किलो है, वहीं DEG सिर्फ 60 से 80 रुपये प्रति किलो है। किलो में मिल जाता है। कंपनी ने इस सिरप के बैच नंबर SR13 को मई 2025 में बनाया था और उसकी एक्सपायरी डेट अप्रैल 2027 थी। डॉक्टरों ने यही सिर्फ दर्जनों बच्चों को लिखा। एक डॉक्टर प्रवीण सोनी को परासिया इलाके से गिरफ्तार किया गया। दावा है कि उन्होंने कोल्ड रिफ सिरप लिखना जारी रखा, जबकि इस दवा में विषैली सामग्री डायथिलिन ग्लाइकोल पाई गई थी। पुलिस का कहना है कि उन्होंने हर बोतल पर लगभग 10% कमीशन लेते थे। अभी तक गिरफ्तारी और आरोपों पर बहस जारी है। कुछ डॉक्टर और मेडिकल संगठन इसे मूक बेजुबान को दोष देना कह रहे हैं, लेकिन उनका कहना है, हमने वही दवा लिखी जो रजिस्टर्ड कंपनी की थी। हमें क्या पता कि अंदर जहर है। अगर डॉक्टर और मेडिकल स्टोर दोनों धोखा खा सकते हैं, तो आम आदमी कैसे बचेगा? इसलिए सरकार ने तुरंत कोल्ड रिफ सिरप की बिक्री पर बैन लगाया। ड्रग कंट्रोलर, ड्रग इंस्पेक्टर और अन्य अफसरों को सस्पेंड किया गया। FIR दर्ज हुई और कंपनी पर कुप्लाइबल होमाइसिड धारा 304 IPC के तहत केस दर्ज हुआ। राज्य सरकार ने पीड़ित परिवारों को मुआवजा देने की घोषणा की, लेकिन लोगों ने कहा, पैसा बच्चों को वापस नहीं ला सकता। यह पहली बार नहीं था जब भारत की दवाओं पर सवाल उठा। गाम्बिया 2022। WHO ने बताया कि मेडन फार्मास्यूटिकल्स नाम की भारत की कंपनी द्वारा बनाए कुछ कफ और ठंड सर्दी के सिरप ऐसे कॉन्टामिनेटेड पाए गए जिनमें डायथिलिन ग्लाइकोल, एथिलीन ग्लाइकोल जैसे हानिकारक रसायन थे, और ये सिर्फ कम उम्र के बच्चों में एक्यूट किडनी इंजरी पैदा कर रहे थे, जिनसे दर्जनों बच्चों ने मौतें की। मौतों की संख्या लगभग 66 से 70 बच्चों के बीच बताई गई है। उज्बेकिस्तान 2022 से 2023। मॉरियन बायोटेक नाम की भारतीय कंपनी की दवाएं अम्ब्रोनॉल और डॉक-1 मैक्स कंटामिनेटेड पाई गई थी, जिनके उपयोग से कई बच्चों की मौत हुई थी। एक रिपोर्ट में कहा गया कि 68 बच्चों की मौत हुई और कुछ और बच्चे विकलांग हो गए। 3। कैमरून 2023। WHO ने चेतावनी जारी की कि नेचर कोल्ड सिरप नामक उत्पाद, जो कि कैमरून में बेचा जा रहा था, अनएक्सेप्टेबल मात्रा में डाइथिलीन ग्लाइकोल के अंक दिखा रहा है। वहां कम से कम 6 बच्चों की मौत की बात उठी है। अब विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने चेतावनी दी कि भारत को दवाओं की क्वालिटी पर सख्ती से नियंत्रण करना होगा। सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन CDSCO, DCGI और NCB की टीमें कई राज्यों में छापेमारी कर रही हैं। रिपोर्ट में सामने आया, कंपनी के पास न तो मैन्युफैक्चरिंग लॉगबुक सही थी, न ही क्वालिटी टेस्टिंग रिकॉर्ड्स। जैक्सन-पाल फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड US FDA ने वार्निंग लेटर जारी किया है, क्योंकि कंपनी की एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट उत्पादन प्रक्रिया में कर्व एंड गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस उल्लंघन पाए गए।
इनमें डेटा गड़बड़ियां, कच्चे माल की जांच और दस्तावेजों में पूरा रिकॉर्ड ना होना शामिल है। इसी तरह से टाइक इंडस्ट्रीज के खिलाफ भी एफडीए ने सीजीएमपी उल्लंघन की पहचान की है, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग डेटा में फर्जीवाड़ा, अप्रभावी सफाई प्रक्रियाएं, इनएडिक्वेट क्लीनिंग प्रोसीजर्स और कच्चे माल की जांच सही तरीके से न करना। बालाजी अमाइंस आरोप है कि इस कंपनी ने फार्मा ग्रेड केमिकल प्रोपेन ग्लाइकॉल को बिना जरूरी दवा लाइसेंस के बनाया और बेचा। साथ ही गुणवत्ता मानकों स्टैंडर्ड्स को पूरा नहीं किया गया कुछ वस्तुओं में। एसरेसन फार्मा, रेडनेक्स फार्मास्यूटिकल्स, शेप फार्मा, ये कंपनियां तब विवादों में आई हैं जब उनके कफ सिरप की जांच में डायथाइलिन ग्लाइकोल जैसी विषैली सामग्री मिली। ये मामले यह दिखाते हैं कि निर्माण प्रक्रिया, सामग्री परीक्षण और रिकॉर्ड रखरखाव, क्वालिटी कंट्रोल रिकॉर्ड्स में बहुत बड़े उल्लंघन हो सकते हैं, जिससे मौतों तक का किया होश तरह होता है। इस केस से यह भी पता चला कि भारत के कई छोटे सिरप मैन्युफैक्चरर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर सस्ता प्रोडक्शन कर रहे हैं, जिससे सेफ्टी की गारंटी खत्म हो जाती है। एक सिरप की लागत 12 से 15 रुपए पड़ती है, लेकिन बाजार में वही 80 रुपए RS 120 में बिकती है।